फिशिंग किंग के इमरान की तरफ से अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये हमारे इमरान ग्रुप के काशिफ भाई और ताहिर भाई, इनका प्रोग्राम बना है रहमान बोर्ड से, अब्दुल रहमान बोर्ड से। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन खिलाड़ी हैं ये, और माशाल्लाह देखिए उन्होंने क्या निकाला है। ये अंकल मुल्ला निकाला है ये काशिफ भाई ने। माशाल्लाह काशिफ भाई अच्छे साइज़ का, बिग साइज़, ज़बरदस्त किलो का मुल्ला निकाल दिया। पानी तो थोड़ा सा तेज़ है मगर माशाल्लाह रिकॉर्ड अच्छी है, अल्लाह पाक कामयाबी दे। तो ये हमारे बकाया द फिशिंग किंग के इमरान बैठे हैं। हमारे दोस्त ने भी निकाला मुल्ला, ज़बरदस्त। इन भाई का नाम मेरे जेल से निकल गया। ज़बरदस्त साइज़ है। देखते हैं हमारे काशिफ भाई और क्या निकाल लें। अल्लाह की देन है भाई, अल्लाह पाक कामयाबी हासिल करे। माशाल्लाह माशाल्लाह, सारे माशाल्लाह अच्छे साइज़ के आ रहे हैं। ये भी तकरीबन किलो का है। माशाल्लाह काशिफ भाई, दूसरा मुल्ला निकाला काशिफ भाई ने। हम देखते हैं कि हमारे भाई के पास ये रखे हुए हैं, झींगे रखे हुए हैं ताज़ा, और भाई ने चोरी तो करी थी। देखते हैं क्या निकाल, काटा बुरी तरीके से इसमें अंदर ले लिया। माशाल्लाह निकल गया। माशाल्लाह सारे घर पे अच्छी रिपोर्ट लेके गए, अच्छी फिशिंग लेके आए काशिफ भाई दोबारा। माशाल्लाह काशिफ भाई का हाथ बहुत प्यारा चल रहा है। काशिफ भाई का हाथ माशाल्लाह बहुत प्यारा चल रहा है। देखते हैं काशिफ भाई क्या निकालना है। माशाल्लाह देखते हैं यार, ये पिटल लगी है। मतलब फिर समंदर का मालिक तो अल्लाह है। छोड़ देते हैं वापसी इसको। काशिफ भाई कांच के अंदर निकाल, माशाल्लाह काशिफ भाई के बाद दोबारा स्टार्ट हो गया। क्या काशिफ भाई क्या निकाल लें। काशिफ भाई नहरा लगा है काशिफ भाई को, मगर लगा बड़े साइज़ का। काशिफ भाई को माशाल्लाह हाथ चल रहा है। बाकी तो दूसरे तो ऐसा लग रहा है गजक बेचने आए हैं। माशाल्लाह काशिफ भाई निकालेंगे सबके। हमारे नाको अभी ने भी 2 दाने निकाले। माशाल्लाह काशिफ भाई इशारा कर रहे ऊपर बना के। ये हमारे ताहिर भाई हैं,
देखते हैं ताहिर भाई क्या तीर चलाते हैं। अरे ताहिर भाई है काशिफ भाई, पता है ना काशिफ भाई सबके लिए गालेंगे, बाकी तो सारे गजक बेचने के लिए आए हैं ऐसा लग रहा है। माशाल्लाह काशिफ भाई आज चल अच्छा साइज निकालना है काशिफ भाई, नसीब की बात है भाई। दूसरे दोस्त और बैठे में ये भी अपनी कोशिशें करना है, तो इनको भी माशाल्लाह अच्छे दाने लगे, मगर इनके अंदर सबसे अच्छा हाथ चला है काशिफ भाई का। माशाल्लाह काशिफ भाई ले गए, ज़बरदस्त काशिफ भाई, अच्छी रिपोर्ट आई। ये हमारे नाकवे को भी लगी है, फिर लगी काशिफ भाई को, ज़बरदस्त। अब्दुल रहमान गोड माशाल्लाह ज़बरदस्त रिपोर्ट है। हमारे द फिशिंग किंग्स के हीरोज़ हैं ये, द फिशिंग किंग के हीरोज़ हैं ये माशाल्लाह, ज़बरदस्त साइज़, अच्छी रिपोर्ट है। अच्छा साइज़ निकाला है काशिफ भाई। काशिफ भाई छा गए भाई, आज के प्रोग्राम के विनर हैं काशिफ भाई। माशाल्लाह देखें रिपोर्ट देखें, कनरचा घिस्सर मुल्ला घिस्सर नामा है, माशाल्लाह। दूसरे भाई हमारे कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह पाक इनको कामयाबी दे। ये हमारे नाकवा, ये इस नाकवा अच्छी जगह लेके आते हैं, जिस जगह रिपोर्ट होती है उसी जगह लेके जाएंगे आपको। अल्लाह पाक कामयाबी हासिल अता फरमाए, तमाम को अपने ज़मान में अता फरमाए। माशाल्लाह देखें हमारी रिपोर्ट, सर अल्लाह माशाल्लाह आज हमारी रिपोर्ट है। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। हमारे द फिशिंग किंग्स के हीरोज़ बैठे हुए हैं, आज की रिपोर्ट है हमारे काशिफ भाई, थैंक यू।